and mention the unfortunate incident that took place 2 or 3 days ago at the Punjab Institute of Cardiology, Lahore. I understand that the matter is pending before the Lahore High Court, so I'll not say anything which touches the merits of that incident or the stands of different parties. All that I want to place on the record is that we all consider that whatever happened should not have happened, and it was very unfortunate and it was tragic. Our hearts and our minds reach out to the victims and their families, and we hope and pray that all concerned would like to uphold the values attached to the legal profession as well as to the medical profession. I have always understood and believed that divinity, law, and medicine are the noblest of professions, and every effort has to be made to keep the nobility of such professions intact. The whole thing, what happened, was tragic, unbelievable, shocking. But as they say, that behind every tragic incident, there is an opportunity looming in the background. So this unfortunate and tragic incident also provides us an opportunity to do some introspection and to do some self-accountability, and we should all be mindful of the great values attached to both these professions, and I hope that better sense will prevail, and not only in this particular incident and the aftermath of that, but also for the future. I can't say more than that because the matter is sub judice before the Lahore High Court. Now, coming to the model courts. See, I have been to this hall many a time as a lawyer, then as a judge, and sometimes on the stage. And I always thought that the lighting in this hall needs a little boosting up. But when I came to this hall today, I thought it was very well lit, and I started wondering. And then suddenly I realized that it's not just artificial light that is here today, but 465 sitare bhi maujood hain is kamre. So that is why it is so very well lit today, and we are all basking in the radiance of this light. The story is very long. Mr. Sohail Akhtar has taken you through this journey. The period is very short, it's just 11 months. But we crossed many bridges, we had many, many sessions how to do it. But one thing was always constant, and that was that we have to do something. That we will not go down without a fight. God Almighty has given us an opportunity to serve our people, and we shall not allow this opportunity to go waste. Kuch na kuch karenge zarur. Ye maine 18th January ko bhi apne jo full hamari jo full court reference hota outgoing Chief Justice saab ke liye, usme bhi apne mustaqbil ke laya amal jab maine pesh kiya, to maine yahi kaha tha ki ye baloch khoon jo hai mere andar. ये मजबूर करता है कि कुछ ना कुछ मैंने करना जरूर है और कुछ ना कुछ ऐसा करना है जो भलाई का हो और खैर का हो. तो अल्लाह ताला ने ये मौका दिया तो उसके लिए दो चीजें हमने फोकस की. एक तो आपको शायद भूल गया और कुछ देर पहले कारी साहब ने जिन आयात की तिलावत फरमाई है उन आयात में अगर आप याद करें तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला सब कुछ कर सकते हैं. अल्लाह ताला जिंदा को मुर्दा से पैदा कर सकते हैं और मुर्दा को जिंदा से पैदा कर सकते हैं. तो आपको याद होगा कुछ अरसे पहले तक हम पर सबसे बड़ी तोहमत यही थी कि जैसे ट्रायल कोर्ट्स का सिस्टम जो है ये इंतकाल कर चुका है. दिस हैड बिकम नॉन फंक्शनल और डिसफंक्शनल एंड देयर वाज नो होप लेफ्ट. पीपल वर थिंकिंग ऑफ
bringing or conceiving a different system altogether, how to go about it, how to improve things. But we did not lose hope. We said, we'll give it a shot, we'll give it a try, we'll think of something which makes the whole system work. And if we decide to do something, Isra Allah Ta'ala farmate hai ki main kabhi kisi qaum ki halat nahi badalta jab tak wo qaum apni halat badalne ka khud irada na kar le. To humne irada kar liya ki humne is halat ko badalna zarur hai. Us badalne mein do possibilities thi ki hum koi law reform suggest kare, jis tarah koi 15-20 commissions ban chuke hain hamari tareekh mein. Law ko kaise badla jaye, procedure ko kaise badla jaye, court structures ko kaise badla jaye, wo sab kitabon mein wo tajaweez dafan ho gaye. Humne kaha humne ye kaam nahi karna, humne isi system mein rehna hai, humne isi kanoon mein se koi raaste nikalne hain, humne isi procedure mein se raaste nikalne hain. So the same judges, the same lawyers, the same laws, the same procedure, and no extra expense. तो कोई ऐसा रास्ता निकालना है कि इसी के अंदर से ही कोई अल्लाह ताला मुर्दा में से जिंदा को जन्म दे दे. तो अल्लाह ताला की बड़ी मेहरबानी है कि हमें हिदायत फरमाई, हमने कुछ रास्ते सोचे कि विद इन द सिस्टम ऐसी चीज़ें आइडेंटिफाई करें कि इस सिस्टम में डिले होता क्यों है. तो हमने 7-8 चीज़ें आइडेंटिफाई की कि क्रिमिनल ट्रायल में ख़ास तौर पे, क्योंकि फौकियत हमारी नज़र में क्रिमिनल ट्रायल की पहले है, क्योंकि कोई शख्स अपनी आज़ादी से महरूम जेल में बैठा है, किसी और शख्स का जिसका नुकसान हो चुका है, जिसको वो गम और अंदोह की निशानी बड़ा बना हुआ इंतज़ार में बैठा है कि इंसाफ कब होगा. इसी सिस्टम में कौन सी चीज़ें हैं जिनको फाइन ट्यून कर दें, सो देन वी कैन एक्सपेक्ट डिफरेंट रिजल्ट्स. तो बहुत सी चीज़ें हमने आइडेंटिफाई की और उनको एक एक चीज़ को अटेंड किया, लेकिन दो बुनियादी बातों को हमने अटेंड किया. नंबर वन के जो रोल ओवर सिस्टम ऑफ केसेस था कि 40-40 केस, 50-50 केस साथ साथ चल रहे हैं, एक ही दिन में एक केस में एक गवाह हो रहा है, दूसरे केस में दो गवाह हो रहे हैं, तीसरे में कोई मिसलेनियस एप्लीकेशन का फैसला हो रहा है, चौथे में कोई ट्रांसफ़र एप्लीकेशन हो रही है, किसी में कोई टेक्निकल बहस हो रही है, कोई एडमिसिबिलिटी के. सो वी थॉट दिस इज़ नॉट राइट. दुनिया जहान में जो भी सिस्टम फंक्शनल है, ऑपरेशनल है एंड डिलीवरिंग रिजल्ट्स, उन सब में ये नहीं है. उसमें रोल ओवर सिस्टम नहीं है, बल्कि कॉन्टीन्यूस ट्रायल मेथड है कि एक ट्रायल के लिए आज आप इंग्लैंड में कोई केस दायर करें, वो आपको 1.5 साल की तारीख देते हैं, लेकिन 1.5 साल बाद जब वो केस शुरू होगा तो वो 2-3 दिन जो उस केस के मुकर्रर हैं या 4 दिन उस केस की नौयत के मुताबिक, वो वही केस होगा जज के पास, और वो केस ख़त्म होगा तो अगला केस शुरू होगा. तो हमने कहा सबसे पहले तो ये सिस्टम लाएंगे. लोग हमारे बहुत इंतज़ार, बहुत ही सब्र वाले लोग हैं, आप जो भी तारीख दे देंगे इंतज़ार कर लेंगे, लेकिन जब वो तारीख आ जाए फिर मज़ीद इंतज़ार नहीं होगा. तो सबसे पहला जो हमने जो स्ट्रक्चरल चेंज या अपने सिस्टेमिक चेंज हमने सोची कि वो ये थी कि रोल ओवर सिस्टम के नहीं होना चाहिए और कॉन्टीन्यूस ट्रायल मेथड होना चाहिए. दूसरा जो बुनियादी चीज़ जिसको हमने आइडेंटिफाई किया और उसको फिर प्लग किया होल्स को, वो ये था कि स्टेट केस में तो स्टेट मुदई है, तो जिम्मेवारी अपने गवाह लाने की और सबूत लाने की स्टेट की है, जो कुछ अरसे से स्टेट ने डेलीगेट कर दी है मुदई के ऊपर कि मुदई अपने गवाह लाएगा. वो मुदई बेचारा रोता धोता गवाहों को पास जाता है, कोई कहता है जी मेरी फसल तैयार है मैं नहीं आ सकता, कोई कहता है मेरी बच्ची बीमार है, कोई कहता है मेरी अपनी तबीयत ठीक नहीं है, कोई मसरूफियात है वो नहीं ला सकता. एक आ जाता है, उसका बयान हो जाता है, फिर वो 1.5 महीने के लिए केस एडजर्न हो जाता है. सो ये हमने कहा गलत सिस्टम है. द पुलिस एंड द स्टेट शुड टेक ओनरशिप ऑफ द स्टेट केस. ये दो फंडामेंटल फैसले थे और उससे ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ गया. ये 465 सितारे जो आपके सामने बैठे हैं, ये एक एक इस शख्स को कन्फर्म, एक एक हमारा मॉडल जज इस बात को कन्फर्म करेगा कि नाउ इट इज़ द स्टेट एंड द पुलिस विच ब्रिंग्स विटनेसेस. हमारे बुजुर्ग यही बताते थे.
तो इसके लिए हमें क्या चाहिए था, हमें पुलिस का तआवुन चाहिए था। तो फिर हमने ये दो मेन एरियाज आइडेंटिफाई किए और जो छोटे एरियाज थे वो ये था कि चालान टाइम पे नहीं आना, फिर मुलजिम को जेल से लाना, उसके लिए कोई वैन टूटी हुई है, प्रिजन डिपार्टमेंट के पास कोई नई वैन्स के पैसे नहीं हैं, तो हमने इन सब चीज़ों को अटेंड किया। फिर उसके बाद प्रोडक्शन ऑफ विटनेसेस का मैंने आपको बताया है, जजमेंट लिख फैसला होने के बाद जजमेंट लिखने में टाइम लगता था, एक एक चीज़ की मोडेलिटीज़ को हमने अटेंड किया। पुलिस रिफॉर्म्स कमेटी हमने बनाई हुई है, एक वलैदा इनिशिएटिव चल रहा है, उससे आज आपका ताल्लुक नहीं है, लेकिन इन दो का ताल्लुक सिर्फ ये बता दूँ कि तमाम इंस्पेक्टर्स जनरल ऑफ पुलिस आज उन्होंने आना था, आई कॉन्ट सी देम हेयर बट हैट्स ऑफ टू ऑल ऑफ देम, कि उनको हमने कहा कि जी ये जिम्मेवारी अपनी उठाए स्टेट और आपने पेश करना है, और अभी आपने मिसालें भी देखी हैं जो एक एक साल से गवाह नहीं मिलते थे, वो कहाँ कहाँ से ढूंढ डांट के पुलिस ले आती है और उनके बयान हो जाता है। तो चालान के सबमिशन भी पुलिस से रिलेटेड था, हमने वो ऐसा सिस्टम बनाया है कि 17 दिनों के अंदर अंदर कम अज़ कम इनकम्प्लीट चालान ज़रूर आ जाना चाहिए। फिर लॉयर्स की मसरूफियात है, अब ये सेशंस ट्रायल जो होता है ये सबसे बड़ा ट्रायल होता है हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में, तो नॉर्मली सीनियर वकला ही इसमें मर्डर केस को हैंडल करने के लिए इंगेज किए जाते हैं। हमारी वकालत का सिस्टम ऐसा है कि वही सीनियर वकील साहब उनके पास ही ज़्यादा ट्रायल होंगे, उन्हीं के पास फिर हाई कोर्ट की अपीलें भी होंगी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में भी पेश होना है। तो हमने कहा कोई ऐसा सिस्टम इसी के अंदर से कोई ऐसी चीज़ निकाली जाए, वो ये था कि केस की शेड्यूलिंग होगी, उन वकील साहिबान को दोनों अतराफ के और प्रोसिक्यूटर को बिठा के ये तय कर लिया जाएगा कि फलां फलां तारीख पर आपने और कोई कमिटमेंट नहीं रखनी, और शेड्यूलिंग सर्टिफिकेट जो दिया जाएगा वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जब पेश होगा तो वहाँ केस एडजर्न हो जाएगा, यहाँ एडजर्न नहीं होगा। इसका एक जादुई असर हुआ, सबसे पहले वो बहाना ख़त्म हो गया जिसकी वजह से एडजर्नमेंट हो सकती थी। अब सेशन जज साहब के सामने कोई कहे जी हाई कोर्ट में पेश है या सुप्रीम कोर्ट में, तो सेशन जज साहब नॉर्मली कोर्ट ऑफ सेशन वुड पे रिस्पेक्ट के जी ठीक है एडजर्न, ये बहाना ख़त्म हो गया। और फिर जेन्युइनली फोकस उन वकील साहिबान को भी आज़ादी मिल गई कि उनको और केसेस नहीं है, उन दिनों में सिर्फ यही केस, उन्होंने बेशुमार उन्होंने कुर्बानियाँ दी, हमारे साथ कोऑपरेट किया, और हम बहुत ही मशकूर हैं तमाम सीनियर वकला के जो मॉडल कोर्ट्स में उन्होंने तआवुन फरमाया और ये रिजल्ट्स पॉसिबल हुए। उसके अलावा शुरू शुरू में ये था कि जी केस ख़त्म हो जाएंगे तो हमारी फीसें फिर कहाँ से आएंगी, तो थोड़े ही दिनों में उनको अंदाज़ा हो गया कि नहीं ये तो बिल्कुल उलट मामला है कि थोड़े दिनों में ये केस ख़त्म होगा तो फिर अपील आएगी, अपील की भी फिर तो फीस होती है। तो अल्लाह ताला हर किसी का बंदोबस्त करते हैं, लेकिन वी आर ग्रेटफुल टू ऑल द लॉयर्स हु हैव कोऑपरेटेड विद अस थ्रू ऑल दी स्टेजेस, और अब वाकई उनको इसके अच्छे नतायज पता होने से अब वो दरख्वास्तें हमारे पास आनी शुरू हो गई हैं जी हमारा केस मॉडल कोर्ट में ट्रांसफ़र किया जाए। हमारे जज साहबान तशरीफ़ रखते हैं सुप्रीम कोर्ट में, बाज़ुकात बेल एप्लीकेशन आ गई वो आधा घंटा वकील साहब बहस करते हैं, तो उसके बाद सरकारी वकील साहब सिर्फ एक बात कहते हैं कि जी ये केस मॉडल कोर्ट में चला गया, दैट इज़ द एंड ऑफ दैट हियरिंग। और वो वहाँ पे कह देते हैं कि जी अब तो 2 दिन में तो फैसला होने वाला है, 3 दिनों में, तो अब बेल की क्या बात है, कोई ट्रांसफ़र एप्लीकेशन, जितनी ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस होती थी, जितनी मिसलेनियस एप्लीकेशंस होती थी, वो सब ख़त्म हो गई हैं। द होल सिस्टम हैज़ बीन सिंप्लीफाइड एंड बिकॉज ऑफ दिस फाइन ट्यूनिंग ऑफ डिफरेंट थिंग्स, तो चालान वक्त पर आ जाए, वकला पाबंद हो जाए, उनकी बाकी मसरूफियात से उनको छुटकारा मिल जाए, वकला साहिबान अपनी मसरूफियात को एडजस्ट कर लें, गवाह पुलिस ले के आ जाए, तो अब सिर्फ एक मरहला रह जाता था जजमेंट लिखने का। उसके लिए जिस तरह अभी आपको बताया गया हमने एक नया सिस्टम ईजाद किया, कंटेम्पोरेनियस राइटिंग ऑफ जजमेंट्स। वो कंटेम्पोरेनियस राइटिंग ऑफ जजमेंट ये था कि अगर 3 दिन 4 दिन 5 दिन ट्रायल चलना है या 10 दिन में होना है, तो जिस दिन जो कुछ हुआ है उस दिन जजमेंट वो लिखना शुरू कर देंगे जज साहब, पहले दिन से, पहले दिन FIR में ये वाकयात हैं, ठीक है जी लिख दिया, ये गवाह 3 पेश हुए, आज उन्होंने ये कुछ कहा, ये जरा हुई, इसी तरह दूसरे दिन की भी आगे हर रोज़ प्रोसीडिंग्स के बाद
वो दैट पार्ट ऑफ द जजमेंट विच रिलेट्स टू दिस डे वो लिख देंगे। आखिरी दिन ये होगा कि जब बहस सुनेंगे उन्होंने आखिर के वही दो चार पैराग्राफ लिखने हैं और जजमेंट डिलीवर हो जाएगी, तैयार हो जाएगी। सो वी हैव ट्राइड टू फाइन ट्यून एवरी पॉसिबल एवेन्यू विच इन द पास्ट यूज टू कॉन्ट्रीब्यूट टूवर्ड्स कॉजिंग डिले इन अ डिसीजन ऑफ द ट्रायल कोर्ट। तो इसी तरह हमने सुप्रीम कोर्ट में भी शुरू किया, एडजर्नमेंट ना देने की पॉलिसी शुरू की। पहले सिर्फ मैं ही बुरा बनता था एडजर्नमेंट के, जी एडजर्नमेंट ही दूंगा, तो पाँच साल से अब कोई एडजर्नमेंट ही नहीं हुई मेरी बेंच में। तो ये दिस इज कैचिंग अप, जिसका नतीजा ये निकला कि 25 साल का क्रिमिनल अपील्स का बैकलॉग ख़त्म हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट में भी अब वही हालत है जो 20 जिलों में ट्रायल कोर्ट्स में या 28 जिलों में है कि वहाँ पे कोई पेंडिंग अपील नहीं है। और जिस वक्त 2019 की कोई अपील आती है उसकी पेपर बुक तैयार करके विद इन अ फ्यू वीक्स वो फैसला हो जाती है। मैं आपको क्वेटा के एक जज साहब की, क्वेटा के एक केस की मिसाल देना चाहता हूँ। जस्टिस बंदियाल साहब और हमारी बेंच थी, एक हम वीडियो लिंक के ऊपर केस कर रहे थे, हम इस्लामाबाद में थे, वकील साहबान क्वेटा से बहस फरमा रहे थे। तो वकील साहब ने जब उनका फैसला हो गया उनकी अपील का, तो उन्होंने कहा जी मैं कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। हमने कहा फरमाइए। तो उन्होंने कहा जी ये जो अभी आपने फैसला किया है इसका वकुआ 3 महीने पहले हुआ था। तो इस 3 महीने में इन्वेस्टिगेशन भी कंप्लीट हुई, ट्रायल भी कंप्लीट हो गया, हाई कोर्ट से भी फैसला हो गया और आज सुप्रीम कोर्ट से भी फैसला हो गया, अभी 3 महीने पूरे नहीं हुए। सो दिस इज व्हाट इज द अल्टीमेट विजन कि इंशाल्लाह ऐसी स्टेज के हम करीब पहुंच चुके हैं सिर्फ चंद महीनों में। तो मैं सुहेल नासिर साहब को कह रहा था कि अगर इसी रफ्तार से हम चलते रहें तो किस वक्त सारे मुल्क में जीरो पेंडेंसी अचीव होने का इम्कान है। तो इन्होंने कहा 1 साल। मैंने कहा नहीं नहीं, इतने एम्बिशियस टारगेट ना रखें, 18 लाख मुकदमे अभी बाकी हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, जिस मिशन से हमारे जज साहबान जा रहे हैं तो ये स्टेटिस्टिक्स ही देख लें कि अगर 208 दिनों में 1,15,000 ट्रायल्स मुकम्मल हो सकते हैं तो फिर तो इसी रफ्तार से चलें तो ये तो चंद महीनों की बात है या चंद सालों की बात है। तो इंशाल्लाह दैट इज़ द ऑब्जेक्टिव, दैट इज़ द टारगेट एंड वी आर परसूइंग इट। और हमने एक ऐसी टीम सेट कर दी अल्लाह ताला की मेहरबानी से, ऐसे लोग मिल गए हैं जो, और फिर हमने एक एनवायरनमेंट ऐसा बनाया है कि अब हर वक्त चीफ जस्टिस साहब की तरफ से पुश करने की ज़रूरत नहीं होगी। ये अब सेल्फ ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बन गए हैं, सिस्टम्स बन गए हैं और इंशाल्लाह ये इसी मोमेंटम के साथ चलता रहेगा ये अपने ही ज़ोर से। इसमें जो मर्डर और नारकोटिक्स के रिजल्ट्स हैं मैंने इनको खुद वेरीफाई भी किया है, मैंने इनको कभी नहीं बताया कि ये रिजल्ट्स सही आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। और मैं ख़ुद भी वकला साहिबान जहाँ से सारे मुल्क से कभी कभी तशरीफ़ लाते हैं, मुलाकातें होती हैं, तो चुपके से एक सवाल मैं उनसे पूछ लेता हूँ कि ये आपके ज़िले में क्या पोजीशन है ट्रायल्स की। अभी रिसेंटली वह बड़ा डिफ़िकल्ट था मानना कि झेलम जैसे ज़िले में ज़ीरो पेंडेंसी अचीव हो जाए। इट्स अ वेरी बिग डिस्ट्रिक्ट, बड़े क्रिमिनल केसेस होते हैं। वो वकील साहब, सीनियर वकील साहब थे, उन्होंने कहा जी ये बिल्कुल दुरुस्त बात है, ज़ीरो पेंडेंसी ऑफ मर्डर केसेस, जो आता है 10 दिन में फैसला हो जाता है। मुझे याद आ गया कि अदल जहांगीरी कहते हैं कि महल के बाहर वो जंजीर लगी होती थी, कोई साइल आ गया तो फौरन दरबार लग जाता था कि केस आ गया। तो अब हम उस स्टेज की तरफ जा रहे हैं और ये कम से कम 25-30 ज़िलों में ही अचीव हो चुका है कि कोई केस पेंडिंग नहीं है। जिस वक्त आता है जज साहब मुस्तैदी से सारा अमला मुस्तैद होके और 5-7 दिनों में वो ट्रायल मुकम्मल करके इंसाफ दे के आगे बढ़ सकते। यहाँ पे जो क्रिटिसिज्म होता है वो भी सुहेल नासिर साहब ने बता दिया। वो शुरू शुरू में असल में बात यह है कि यकीन नहीं करते लोग कि ये कैसे हो सकता है और ये एक्चुअली हुआ है, हमें तो पता है। तो लोगों को यकीन जब नहीं आता कि ये ऐसे हो गया है तो वो ज़रूर कहते हैं कि कोई गड़बड़ है, या हमसे झूठ बोला जा रहा है, या फिर कोई प्रोसीजर में कोई डंडी मारी जा रही है, या कोई लॉ को इसको सर्कमवेंट किया जा रहा है। जिस तरह अभी आपने सुना
कि जी ये कहा गया था कि जी ये तो फिर चार चार कोई जगहों पे गवाहों के बयानात हो रहे होंगे, जज साहब चैम्बर में चाय पी रहे होंगे, इसके बगैर तो कितने एक डेढ़ लाख गवाह, 1,95,000 गवाह नहीं हो सकते, ये तो मानने को कोई तैयार नहीं था। तो हमने जब वकला की तरफ से ये बात सुनी तो पाकिस्तान बार काउंसिल का हाईएस्ट लेवल का डेलीगेशन आया हुआ था, मैंने कहा जी हाथ कंगन को आरसी किया, आप अपनी टीमें बनाएं वकला की, आप हर ज़िले में अपने नुमाइंदों को कहें कि मॉडल कोर्ट्स में बस जाके बैठ जाए देखें। तो सर आज आपको मैं मुकम्मल एतमाद से बताऊं कि ये कुछ 6 महीने पहले की बात है, आज तक एक भी शिकायत किसी तरफ से नहीं आई कि किसी केस में जज साहब की गैर मौजूदगी में शहादत रिकॉर्ड की गई हो, या किसी केस में किसी प्रोसीजर को सर्कमवेंट किया गया हो, किसी लीगल रिक्वायरमेंट को वायलेट किया गया हो। आप जाके तो देखिए, सो मच सो के मैं और दो मेरे मोहतरम भाई साहबान सुप्रीम कोर्ट में हमने कहा कि हम छापा मारेंगे मॉडल कोर्ट्स के ऊपर, छापा फिजिकली नहीं, इंटरनेट के ज़रिए हमने कनेक्ट करके खुफिया तौर पे हम 1 घंटा 4 मुख्तलिफ कोनों मुल्क के कोनों की मॉडल कोर्ट्स की कार्रवाई देखते रहे लाइव, और हम हैरान रह गए द क्वालिटी एंड द लेवल ऑफ दोज मॉडल कोर्ट जजेस। हमने कहा ये तो हाई कोर्ट के जजेस लग रहे हैं, ये तो इतने तहम्मुल से, इतनी बुर्दबारी से, इतने अच्छे डिमीनर के साथ वकला की बहस इतनी शानदार, जज साहबान के या मोहतरमा जज साहबान, उनमें एक मोहतरमा भी थी क्वेटा की, तो वो हमने कहा कि तो इतना अच्छा कॉन्डक्ट, इतना अच्छा ट्रायल हो रहा है, हमें तो याद भी नहीं रहा इतने साल हो गए ट्रायल कोर्ट में गए हुए, वी वर सो इम्प्रेस्ड। तो फिर हमने पाकिस्तान बार काउंसिल को यही कहा कि आप अपनी मॉनिटरिंग टीम्स के ज़रिए हमें रिपोर्ट करें, कुछ एक भी गलती हो हम उसको दुरुस्त करेंगे। आज तक एक भी शिकायत नहीं आई। सोहेल नासिर साहब ने बताया कि सारे पाकिस्तान से अब तक सिर्फ 3 ट्रांसफ़र एप्लीकेशन आई है, और अगर मैं वजह बता दूँ तो वो भी आपको हैरानी होगी। एक में वजह यह थी कि वो जज साहिबा है इसलिए हमारा केस ट्रांसफ़र करें, वो खातून जज से डर गए थे, वो किसी मॉडल कोर्ट से नहीं डरे थे। तो इसलिए जो काम अच्छा हो रहा हो उसको सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ज़रा थोड़ी सी नेगेटिव ओपिनियन भी देने में बड़ी खुशी महसूस करते हैं लोग, और बेजा तनकीद होती है जिससे हमारी दिल शिकनी तो ज़रूर होती है, लेकिन हमारे हौसले में कभी नहीं आई, क्योंकि हमने इरादा कर लिया है कि हमने इस सिस्टम को बदल के रख देना है, हमने इसको बेहतरी की तरफ से लेके जाना है, हमने इसमें इम्प्रूवमेंट लानी है, और ये एक मोमेंटम पे अब चल पड़ा है तो इंशाल्लाह रुकेगा नहीं। तो अल्लाह ताला ने भी यही कहा है कि जब कोई कौम फैसला कर ले तो फिर मैं भी बदलने में मदद करता हूँ। तो इसी तरह यहाँ पे मैंने एक शेर पर लिखा हुआ था कि उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। आप बस कमर बांध लें। वो जुनून की बात की, मैंने जुनून चल रहा है अभी तक, सुप्रीम कोर्ट में कह दिया जी खत्म करनी है, 1994 से अपीलें पेंडिंग पड़ी थी क्रिमिनल लॉ की, क्रिमिनल अपील्स खत्म हो गई। इस वक्त 2019 के एक दो हफ्ते पहले की अपीलें आती है फटाफट, जिस वक्त पेपर बुक तैयार है अपील लग। तो ये जुनून, ये पैशन, ये ज़रूरी है किसी भी चीज़ के लिए। फिर अल्लाह की मदद जो आती है, और जो आखिर में इन्होंने शेयर पढ़ा है ना, वो आप पता नहीं इन्होंने कहाँ से ढूंढ लिया है, वो फिरका फैज़ अहमद फैज़ साहब का है, और वो वाकई वही बात है कि लोग डराएंगे आपको कि ये नहीं हो सकता, लोग कहेंगे इसमें ये खतरात है, लोग कहेंगे कि नहीं नहीं ऐसे आप डोंट स्पॉइल द सिस्टम, चलने दे जो चल रहा है ठीक है, आप रखना ना डालें इसमें। लेकिन जो तब्दीली वही लोग लाते हैं जो रिस्क लेने को तैयार होते हैं। तो आखिर में जो आखिरी जो मिसरा है कि जो करना है बस कर जाओ, आपकी नीयत ठीक है, अल्लाह ताला की मदद आपके साथ होगी, आप समझते हैं ये करने वाला काम है, बस कर डालें।
جو بعد میں تنقید ہوتی رہے گی اس کو ہم میٹ کر لیں گے لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کرنے والے کام ہیں تو کر گزریں آپ نہایت اچھا کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو میں جہاں بھی ہوں گا میں انشاءاللہ اویلیبل ہوں گا جس طرح انہوں نے بتایا کہ دو منٹ کے اندر اندر میں رسپونڈ کرتا ہوں ای جے آئی کا کوئی معاملہ ہوگا جہاں بھی ہوں میں باہر کسی دورے پر بھی ہوتا ہے وہاں بھی واٹس ایپ پہ آئی ایم آلویز ان ٹچ کسی کا یہ بتاتے ہیں کہ اس نے آج یہ ضلع زیرو کر دیا ہے میں وہیں سے اس ڈائریکٹ جج صاحب کے لیے میسج بھیجتا ہوں کہ ان کی تعریف میرے پہنچا دیں میری اپریسیشن پہنچا دیں کیونکہ آپ لوگوں نے ہمیں عزت دی ہے محنت کر کے اس ادارے کو ادارہ انصاف کو آپ کی وجہ سے جو ایک تضحیک کا باعث بنا ہوا تھا وہ اس کو آپ نے باعث عزت بنا دیا ہے اس میں جان کھونکوا دی اللہ تعالیٰ نے ایک مردہ سسٹم جس کو سمجھا جا رہا تھا انشاءاللہ اٹ ہیز بیکم اے بیکمنگ اے وائبرنٹ سسٹم اور اس کے جس طرح آگے بڑھیں گے سمراٹ سامنے آئیں گے انہوں نے فگرز بتائے میں نے کہا اکانومی بڑی کمزور ہے کوئی خبر پہنچا دے حکومت تک کہ کتنے جی 1.6 بلین روپیز تو ہم نے اکانومی کو واپس دلوا دیے ہیں تھرو فائنز جو ہم نے امپوز کیا 120 بلین سو اسٹیٹ کو جائیں گے جو ہم نے لوگوں کے پیسے واپس کروائے ہیں 489F 1.6 بلین تو یہ کہنے کی باتیں لگتی ہیں بظاہر ایک فگر ہے اس کے پیچھے جتنی محنت لگی ہے ان جج صاحبان کی ان سٹاف کی ان وکلا کی پورے سسٹم کی یہ اصل بات ہے اپریشیٹ کرنے والی دیٹ دی سسٹم ہیز اسٹارٹڈ ڈیلیورنگ اور یہ ہمارا آبجیکٹیو تھا یہ ہم نے اچیو کیا ہے آخر میں ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ میں ذرا ریکویسٹ کروں گا ای جے آئی ٹیم نے اچھا سوری ایک اور بات کہ بلوچستان کی حد تک جہاں پولیس نے بھرپور تعاون کیا ہے وہاں لیویز نے بھی بہت تعاون کیا ہے آپ یہاں پہ اسلام آباد میں بیٹھے اندازہ نہیں کر سکتے کہ وہ کن حالات میں آپریٹ کرتے ہیں جہاں 100 میل تک کوئی آبادی نہیں ہے جہاں کوئی سڑک نہیں ہے جہاں مینز آف ٹرانسپورٹ نہیں ہے وہاں بھی جا کے گواہ کو لے کے آنا اور عدالت میں کھڑا کر دینا یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے ہم پولیس کو اتنی اپریشیشن کر رہے ہیں ساتھ ساتھ تمام وہ لیویز کے اہلکار جنہوں نے اس میں ہماری مدد کی ہے ہم ان کے انتہائی شکر گزار ہیں اور امید کرتے ہیں کہ وہ جاری رکھیں گے جو ہماری ای جے آئی ٹیم ہے نا جی میں چاہتا ہوں ذرا ان کو سٹیج پہ بلاؤں اور آپ سب ایک دفعہ آپ بھی تھپکی دیں کیونکہ میں تو اب تھپکیاں دے کے ان کی کمر دکھ گئی ہے سہیل ناصر صاحب ذرا تشریف لائیں گے جی راجہ جہاں زیب اختر صاحب ہیں جی ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں وقار حسین گوندل صاحب ہیں عاصم حفیظ صاحب ہیں میاں مقصود احمد انجم صاحب اور دانش مختار صاحب یہ ہے وہ ڈریم ٹیم جس نے یہ کر گزارا ہے بات یہ ہے کہ ویژنز بہت لوگ دیتے ہیں آئیڈیاز بہت لوگ دیتے ہیں کتابیں لکھ جاتے ہیں نئے نئے آئیڈیاز پہ لیکن وہ جب تک عمل نہ ہو اس ویژن کا اس آئیڈیا کا کوئی فائدہ نہیں ہے یہ عمل کرانے والے مجھے آج انہوں نے بڑے ٹریبیوٹس دے دیے جی بڑا ویژن دے دیا ویژن تو سارے ہر روز سوچتے ہیں ہر کوئی سوچ رہا ہے ایسے بہتری آنی چاہیے یہ وہ لوگ ہیں جو اس ویژن کو پایہ تکمیل تک پہنچاتے ہیں اصل تعریف کے یہ مستحق ہیں آخری بات کہ چیف جسٹسز آف ہائی کورٹس کی تعاون کے بغیر یہ پروجیکٹ چل ہی نہیں سکتا تھا سپریم کورٹ کا ڈائریکٹلی ٹرائل کورٹ سے وہ رابطہ نہیں ہے کیونکہ ہائی کورٹس کے ماتحت ہیں ٹرائل کورٹس تو آنریبل چیف جسٹسز آف دی ہائی کورٹس have given us fullest possible cooperation and we must appreciate it in their presence. It is their ownership of the project. Humne jab ye conceive kiya idea to isko hum le gaye National Judicial Policy Making Committee mein jiske member hote hain tamam Supreme High Court ke Chief Justice sahiban Supreme Court ke Chief Justice to humne isko ownership di hai sari judiciary ki لیکن اصل اونر اس کے ہائی کورٹس ہیں اور ان کا تعاون جب تک یہ جاری رہے گا انشاءاللہ یہ آگے اسی طرح بڑھتا چلا جائے گا تھینک یو ویری مچ
you have taken the trouble of coming all the way from all the parts of this country. Kone kone se aap tashreef laaye hain aur itna bahut intihai khushi hai hame ki aapse bil mushafa bhi abhi mulaqat hogi. Aapko jo appreciation letters humne dene hain. Ek baat jo Sohail Nasir sahab ne nahi batayi ki inhone koi taqreeban 800 ke kareeb wo certificates mujhe bhijwa diye ki ji inke upar aapke dastakhat hone hain appreciation letters certificates pe. To agar aap chahe to inke machine signatures bhi hum kara sakte hain. Colored hoga pata nahi chalega. मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं. ये इन्होंने मेरे 22 साल जो जुडिशियल करियर है इसके आखिर में इन्होंने जितनी मुझे इज्जत दिलवाई है उसके लिए ये तो कुछ भी नहीं है कि मैं 800 दफा वो दस्तखत करूं. तो वो एक एक जो सर्टिफिकेट है वो मैंने खुद अपने हाथों से दस्तखत इसलिए किए कि ये कहीं ना कहीं आपके घर में या दफ्तर में लगेंगे और सारी उम्र आपके हिस्सा रहेंगे, आपको हमारी याद दिलाते रहेंगे और इसके थ्रू सारी उम्र मैं भी आपके जिंदगानी के साथ जुड़ा रहूँगा. थैंक यू वेरी मच. फारी और सस्ते इंसाफ की कौमी कॉन्फ्रेंस इस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा. मॉडल कोर्ट्स के हवाले से उनका यह कहना था कि मॉडल कोर्ट्स ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया है. मॉडल कोर्ट्स के जरिए तेज़ तर इंसाफ को यकीन